अस्सलाम वालेकुम। पहले ये साउंड चेक करें, आवाज़ चेक करें। आप जैसे 40 स्पीड स्टार्ट करते हैं और 60 की स्पीड में जा रहे हो, तो जैसे ही स्पीड बढ़ाते हैं और आपकी गाड़ी से आवाज़ आना शुरू हो जाती है एक रगड़ की, तो वो रगड़ की आवाज़ किस चीज़ की होती है? आप 60 की स्पीड में जा रहे हैं, 70 80 100 की स्पीड में जा रहे हैं, जैसे जैसे स्पीड ज़्यादा हो रही है हमारी आवाज़ ज़्यादा हो रही है, तो वो आवाज़ किस चीज़ की है? वो जो आवाज़ होती है वो आज हम आपको बताएँगे आवाज़ किस चीज़ की आती है। तो वो आवाज़ आपकी ये बैरिंग की आवाज़ होती है। बैरिंग एक आवाज़ कर रहे हो या चारों आवाज़ कर रहे हो, आवाज़ सेम ही आती है। अगर एक आवाज़ कर रहा है बिल्कुल, तो एक आप पहले डालें, चेक करें कौन सा आवाज़ कर रहा है। हमेशा ज़्यादातर पिछले व्हील बैरिंग ख़राब होते हैं गाड़ियों के, तो इसके हमने पहले पिछले चेक किए। पिछला ये बिल्कुल टूट चुका था इसका, और जो दूसरा था वो कमज़ोर था कि वो चलने का काबिल है। तो अभी ये वाला हम बैरिंग निकालेंगे, ड्रम नट खोल के हम बैरिंग निकालते हैं। और ये बैरिंग इसका टूट चुका है, और इसमें हम जापानी बैरिंग डालेंगे टोयो का जो आता है। सबसे पहले लाख निकालेंगे बैरिंग है, इस तरीके से एक तरह से निकालेंगे। लाख लगा दिया हमने, देख सकते हैं लाख लग चुका है। और वापस इसको हम फिट करते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप इसको लगा दें। नट जो उसका है वो आपको दरमियाना टाइट करना चाहिए। ज़्यादा टाइट करेंगे तो जो गोलियां हैं उसको दब लग जाती हैं और वो बैरिंग ख़राब हो जाता है जल्दी। तो इस तरह आपको नट को दरमियाना टाइट करना चाहिए। ये बिल्कुल साउंड हो गया। अभी हम इसको लॉक करेंगे। जैसे पुराने वक्तों में, पुरानी गाड़ियों में था, पिन होती है, स्पिरिट पिन हम डालते हैं, पिन डालते हैं, लेकिन इन गाड़ियों में ये जो है ये लॉक है। इसको आप छेनी से इसको लॉक करेंगे और लॉक लाजमी किया करें, ठीक है। ये टोरी इसकी लगा देंगे ऊपर और बिठा देंगे टोरी, ठीक है। और ये टायर लगा दिए हमने। ये मसला था रोड पे जब 60-80 की स्पीड में गाड़ी जा रही हो तो बैरिंग आवाज़ कर रहे थे, ये मसला था। और बैरिंग हमेशा नाची का या कोयो का चाइना में डालना हो तो कम से कम BR Max का। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।